साउंड टेस्टिंग हो रहा है ऑडियो जोन में। दोस्त लोग कैसा लग रहा है कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। 2 टॉप है, 2 बेस है। टॉप में आपका लगा हुआ है 600 डीजे चैलेंजर का है, तो तैयार हो जाइए। और बेस में लगा है डीजे चैलेंजर का साउंड चेक 1600 वाट। तो सबसे पहले हम बेस को चेक करेंगे। बेस चेक कंप्लीट। जा ना। अब हम वोकल को चेक करेंगे। स्टार्ट करें। वोकल चेक कंप्लीट हुआ। अब एक जबरदस्त वाइब्रेशन चेक करेंगे जो धरती हिला देगा। दोस्त लोग भीड़ देखिए साउंड टेस्टिंग का। ऑडियो जोन में आइए, एक नंबर माल मिलेगा आप लोगों को। आशीष झारखंड। तुम हमेशा मुझे चांद के पार ले जाना चाहते थे ना चंदर। मुझे तो चांद के पार पहुंचा दिया। मैं तो सितारा बन गई, लेकिन तुम खुद क्या बन गए चंदर। मैं जानती हूँ कि पहले तुमने स्टूडियो बेचा, फिर कैमरा, और फिर घर, और अब मुझे छोड़ा है मुंबई में टिकने के लिए। कब तक जिंदगी से भागते रहोगे चंदर, कब तक। साउंड चेक की सारी कड़ियां कंप्लीट हो चुकी है। अब हम सारे सिस्टम को एक साथ में बजाते हैं।